كثير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما على بقية الله في الأرضين ولعنة الدائمة ولا أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. درود بھیجے محمد وآل محمد. ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم علی محمد شریف خیر النساء بنت فدا حسین، کنیز فاطمہ بنت اللہ ڈینو، ختیجہ بائی بنت نظر علی مخرج، طاہرہ بانو بنت علی محمد راؤ جانی، آفتاب حسین اکبر علی راؤ جانی، زوار رضا ابن سلیم رضا، شہید غلام عباس داودانی ابن علی رضا راؤ جانی، عبدالعزیز اللہ بخش، سیدہ نصرت بطول بنت غزنفر حسین، سائرہ خاتون بنت سید زاہد حسین، حاضرین کے تمام مرحومین، علماء کرام، مراجع کرام، اور جو بھی جہاں جہاں بھی محبان اہل بیت ہونے کے ناطے شہید کیے گئے، ان تمام کے لیے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد ویاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. مرحومین کی بلندی درجات کے لیے اور حاضرین کی تمام پریشانی اور ہر قسم کے امراض سے نجات کے لیے ایک مرتبہ باوعدہ بلند درود بھیجے محمد وآل محمد پر. جس سورہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا، کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو اس سورہ کو اپنی زندگی میں نہ پڑھا ہوا ہو، یا اس قرآن سے کہ اس سورہ سے اس کو واقفیت نہ ہو. یہ تیسرے پارے کی یہ مختصر سوروں میں سے ایک سورہ ہے کہ موجودہ ترتیب کے اعتبار سے قرآن کا 112 سورہ، اور شان نزول کے اعتبار سے قرآن کا 22 سورہ. اور اس سورہ کی فضیلت جو ہے وہ قرآن کی کسی سورہ کی نہیں ہے. قرآن میں 114 سورے ہیں. سورہ توحید اس کا نام ہے، سورہ اخلاص بھی اس کو کہتے ہیں، لیکن جو فضیلت اس کو حاصل ہے وہ سورہ کسی اور سورہ یعنی 113 سوروں میں سے کسی سورے کو حاصل نہیں. قرآن کا سب سے چھوٹا سورہ یعنی چھوٹے سوروں میں سے ایک سورہ اخلاص، اور قرآن کا سب سے طولانی اور بڑا سورہ سورہ بقرہ. لیکن سورہ بقرہ کی آپ چاہے ایک مرتبہ تلاوت کر لیں، چاہے تین مرتبہ تلاوت کر لیں، آپ کو صرف سورہ بقرہ پڑھنے کا ثواب ملے گا، پورے قرآن کا ثواب نہیں ملے گا. لیکن سوائے سورہ توحید یا سورہ اخلاص کے، کہ چار آیتوں پر مشتمل اتنا مختصر سا سورہ ہے، لیکن فضیلت کے ادوار سے اتنا زیادہ ہے کہ اگر کوئی شخص تین مرتبہ اس کی تلاوت کرے تو گویا ایسا ہے کہ جیسے اس نے پورا قرآن ختم کیا. تو اس کی وجہ کیا ہے کہ اس کو اتنی فضیلت حاصل ہے، اس کے مقابلے میں سورہ بقرہ کو وہ فضیلت نہیں مل پائی، اگرچہ وہ بھی قرآن ہے. تو قرآن خود قرآن کی تفسیر کرتا ہے، کہتا ہے کہ فضلنا بعضہم علی بعض، انہوں نے بعض کو بعض پہ فضیلت دی ہے. تو پتہ یہ چلا کہ سورہ توحید کی فضیلت کیوں زیادہ ہے باقی سوروں کے اعتبار سے. تو اگر کسی کو نہیں معلوم تو ذرا سا سرسری سے بھی تتبہ کرے تو پتہ چل جائے گا. اس سورہ کے کئی نام ہیں، دو نام بہت زیادہ مشہور ہیں. ایک تو سورۃ توحید یعنی اللہ کی وحدانیت کا سورہ، قل ہو اللہ احد، اے رسول آپ کہہ دیں کہ اللہ یکتا ہے. اللہ الصمد، وہ بے نیاز ہے.
लम यलिद वलम यूलद, ना ही वो किसी से पैदा हुआ है और ना ही उसी ने किसी को पैदा किया है। वलम यकुन लहु कुफुवन अहद, और कोई उसके हम पल्ला नहीं है, कोई उसके हमको नहीं है। तो ये सूरा असल में जो पैगाम दे रहा है वो सारी इबादत का मुख है, सारी इबादत का निचोड़ है कि अगर सारी इबादत इंसान करता रह जाए और इसके पास यही चीज ना हो कि जो सूरह इखलास के अंदर समझाई जा रही है, तो उसकी सारी इबादत जाया हो जाएगी। इस एतबार से हो सकता है सवाब मिल जाए, लेकिन जिस दर्जे तक परवरदिगार आलम को पहचान पहुंचनवाने का यानी पहुंचाने का मकसद है, इंसान वहां तक ना पहुंच पाए। इसका नाम तौहीद भी है और सूरह इखलास भी है। इखलास यानी खुलूस, प्योर, कोई मिलावट नहीं, बिल्कुल खालिस। इबादत के अंदर यही चीज परवरदिगार आलम को चाहिए कि अगर इबादत खालिस हो जाए, सिर्फ अल्लाह के लिए हो जाए, तो इबादत जो है वो उसका सवाब बढ़ जाता है, उसका रिजल्ट अच्छा आता है, उसका नतीजा अच्छा मिलता है। कि मादी दुनिया में आप देखते हैं ना कि चीज असली और खालिस की कीमत में भी फर्क होता है, उसके असर में भी फर्क होता है, उसको पहचानने के तरीके भी होते हैं। कि आप बाजार में जाएं, ये शहद कितने का है, ये 2000 रुपए किलो है, ये शहद कितने का है, 900 रुपए किलो है। 1100 का फर्क क्यों है, कहा 2000 वाला असली है, 1100 वाला 900 वाला नकली है। तो पता ही चला कि जो असली होता है उसकी कीमत ज्यादा होती है और जो नकली होता है, गैर प्योर होता है, उसकी कम होती है कीमत। अब कैसे पहचाने कि ये असली है या नकली है। देखिए, शहद मीठा होता है ना, लेकिन खुदा ने इसके बारे में फरमाया कि इसके अंदर शिफा है हर मर्ज की। ये मीठा होने के बावजूद भी अगर शुगर पेशेंट इसको खाए तो उसको उसकी शुगर हाई नहीं होती, लेकिन अगर जाली शहद होगा और उसको शुगर पेशेंट इस्तेमाल करेगा तो उसकी शुगर बढ़ जाएगी। पहचानने तो ये दो चीजें मैंने बयान कर दी, एक तो असली और नकली का फर्क, और दूसरा ये कि असली होगा तो फायदा देगा, नकली होगा तो नुकसान देगा। तीसरा ये कि कैसे पहचानने के ये असली है ये नकली है। तो कहते हैं कि इस शहद को उठा के फ्रिज के अंदर रख दो और थोड़ी देर के बाद, एक घंटे बाद देखना, अगर ये प्योर होगा तो जमेगा नहीं, फ्रीज नहीं होगा, और अगर ये नकली होगा, गैर खालिस होगा, तो ये जम जाएगा। इबादत परवरदिगार भी ऐसी कि अल्लाह के लिए हो जाओ, मुखलिस हो जाओ, इबादत का सवाब बढ़ जाएगा। अल्लाह ने जितने वादे किए हैं, खुदा का वादा गलत नहीं होता, सारे वादे पूरे हो जाएंगे अगर इंसान इबादत परवरदिगार में खालिस हो जाए। इन सलात तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, ये नमाज बुराई से और बेहूदगियों से बचाती है। आज कितने नमाज करने व पढ़ने वाले ऐसे, नमाज पढ़ने के बाद गुमराही में मुबतला होते हैं, नमाज पढ़ने से पहले गुमराही में मुबतला होते हैं। तो क्या माजअल्लाह कुरान 1400 साल के बाद इसका असर खत्म हो गया, ये कुरान जारी हो गए ना? ना कुरान जारी हुआ ना असर खत्म हुआ। इसका मतलब हुआ कि इबादत में खुलूस खत्म हो गया। क्या अगर इबादत में खुलूस होता तो असर देती, क्योंकि खुदा का वादा गलत नहीं होता। तो जब खुदा का वादा गलत नहीं होता तो नमाज बुराई से क्यों नहीं रोक रही? इसका मतलब है कि नमाज में खुलूस कम हो गया। अब कैसे पहचाने कि हमारी नमाज या हमारी इबादत में खुलूस है या नहीं है? अब टाइम नहीं है इसलिए मैं जल्दी जल्दी बयान कर रहा हूं कि कैसे पहचाने कि हमारी इबादत में खुलूस है या नहीं है। अगर इबादत लिल्ला होती है, बिल्ला होती है, फी सबी लिल्ला होती है, तो फिर इंसान देखिए, इबादत का मतलब सिर्फ नमाज, रोजा, हज, ज़कात, खुम्स नहीं है, बल्कि इबादत क्या है कि वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हमने इस जिन्न और इंस को इबादत के लिए खल्क किया है। तो अगर ये इबादत के लिए खल्क किया है जिसे हम और आप अंजाम दे रहे हैं, तो इसके तो मखसूस टाइमिंग है भाई। फजर का टाइम है, जोहर का टाइम है, मगरिब इशा का टाइम है, रमजान साल में एक मरतबा आता है, रोजा साल में जिंदगी में एक मरतबा वाजिब होता है, तो कौन सी इबादत है? तो कहा कि हर वो चीज के जिससे इंसान कुर्बतन इलल्लाह अंजाम दे वो इबादत हो जाती है। अब इंसान अगर सुबह अपने बच्चों के लिए कमाने के लिए निकल रहा है, ऐसे भी लिल्लाह कर ले, अल्लाह के लिए निकल रहा हूं अपने बच्चों के लिए हलाल कमाने के लिए, ये भी इबादत। रात को बिस्तर में सोने के लिए लेटा है, वजू कर ले, ये भी इबादत। यानी इंसान अपनी जिंदगी के हर पहलू को अगर कुर्बतन इलल्लाह करना शुरू कर दे, अल्लाह के लिए कर दे, इबादत खालिस हो जाएगी। और कुरान ने जितने वादे किए हैं आबिद के लिए, मोमिन के लिए, सारे उसको मिलेंगे। तो हम कैसे पहचाने कि हमारी इबादत में अल्लाह शामिल है या नहीं है? हमारी इबादत अल्लाह के लिए हो रही है या अल्लाह के लिए नहीं हो रही?
अच्छा अगर खुलूस में कमी हो जाए तो इबादत बातिल नहीं होती। हम और आप जो नमाज पढ़ रहे हैं इसमें से बहुत ही कम ऐसे होंगे कि जिनकी पूरी नमाज अल्लाह के लिए होती है, लेकिन कजा के सवाब गुनाह नहीं मिलेगा, नमाज तो अदा हो रही है। लेकिन पता कैसे चले कि हमारी जो ये इबादत है ये अल्लाह के लिए है या अल्लाह के लिए नहीं है? तो कहते हैं कि पता है ऐसे चलेगा कि अगर तुम्हारी इबादत अल्लाह के लिए है तो बड़े से बड़ा नुकसान हो जाएगा, कभी शिकवा तुम्हारी जबान पर नहीं आएगा। और अगर इबादत तुम्हारी अल्लाह के लिए नहीं है तो जैसे ही कोई नुकसान होगा फौरन जबान पे आएगा, मेरे घर ये नुकसान क्यों हो गया, मैं तो नमाज पढ़ता था, मेरी दुकान में नुकसान क्यों हो गया, मैं तो खुंज भी अदा करता था, मेरी औलाद के ऊपर ये सदमा क्यों आ गया जबकि मैं तो लोगों की मदद भी किया करता था। इसका मतलब ये है कि ये इबादत जो अब तक तुमने की थी ये अल्लाह के लिए नहीं की थी, ये कारोबार किया था। सुबह की नमाज इसलिए पढ़ी थी कि दिन का दिन मेरा अच्छा गुजर जाए, खुम्स इसलिए निकाला था कि दुकान में ताले ना पड़ जाए, दूसरे की बच्चे की मदद इसलिए की थी कि तुम्हारे बच्चे को कोई सदमा ना पहुंचे। अगरचे ये नियत नहीं भी होगी तब भी ये सारी चीजें तो परवरदिगार आलम देने वाला है। अगर ये नियत ना भी हो ना इंसान की सदका देते वक्त, मैं सदका इसलिए दे रहा हूं ताकि मेरा आज का दिन अच्छा गुजर जाए, ये नियत नहीं भी हो तब भी सदका निकालने के बाद ये सारी चीजें तो मिलने वाली है। कि रोजे कयामत अगर हम कुरान नमाज से कहेंगे ए नमाज तूने मुझे बुराई से क्यों नहीं रोका, तेरी वजह से आज मैं जहन्नुम में जा रहा हूं, तो नमाज पलट के कहेगी बता तूने किस दिन मुझे ये पढ़ा था मेरे लिए, तेरी सारी नमाज अपनी ख्वाहिश की वही जवाब देगी कि जो इमाम जमाना ने दिया था, दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। शख्स जमकराने वाला रश देखा, कहा मौला इतने जानने वाले इतने मानने वाले आपके आए हुए हैं, आप जहूर क्यों नहीं करते? मुकाशफा हुआ, देखा इमाम सामने खड़े, कहा मौला इतने मानने वाले आपके हैं, आप जहूर क्यों नहीं करते? मौला ने कहा कि ये मेरे लिए नहीं आए। कहा मौला ये सारे आपको बुला रहे हैं, अल्लाह अजल अल्लाह अजल अल्लाह अजल सुबह शाम तक कहते हैं। मौला ने कहा और जरा साथ चलो। एक आदमी दुआ मांग रहा था, मौला गए, कहा सुनो जरा क्या कह रहा है? कहा मौला मेरी बेटी की शादी नहीं हो रही, रिश्ते कर दे। दूसरे के पास गए, मौला कहा सुनो ये क्या कह रहा है? मौला मेरे रिस्क में तंगी हो गई। हर आदमी अपनी अपनी दुआ मांगे, तो मौला ने कहा ये बताओ ये कहां मुझे बुला रहे हैं? जो आदमी मुझे बुला रहे अपनी परेशानी के लिए बुला रहे, नमाज भी यही कहेगी। अगर अल्लाह के लिए हो तो नमाज बहुत फायदा देने वाली है, इबादत बहुत फायदा देने वाली है, और अगर अल्लाह के लिए इबादत होना तो बड़े से बड़ा नुकसान हो जाता है। इंसान कभी अल्लाह को ब्लेम नहीं करता या अपने आप को देखता, यकीन है मुझसे कोई कोताही हुई है। अगर अल्लाह के लिए हो तो इंसान बड़े नुकसान को भी कहते हैं तो बहुत छोटा नुकसान हो गया। शहजादी जैनब जब करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जनाजे के पास से गुजरी है ना, लाश के पास से दौड़ के गई, अपने माजाए को हाथों को उठाया, कहा रब बना तकबलना, परवरदिगारा इस मेरी अदना सी कुर्बानी को कबूल कर ले, नमाज़े रसूल राह खुदा में कुर्बान हो गया। शहजादी कह रही परवरदिगारा ये अदना सी कुर्बानी अपनी राह में कबूल कर ले। जब इंसान अल्लाह के लिए करता है तो फिर उसे अपने छोटी बड़े काम की फिक्र नहीं होती, सिर्फ ये होती कि आया अल्लाह ने कबूल किया है या नहीं किया। छठे माँ फरमाते हैं कि अपनी छोटे से अमल को जो है वो छोटा नहीं समझना, खुलूस के साथ है यही अमल तुम्हारा बड़ा हो जाएगा। करबला के अंदर सबसे बड़ा शहीद हबीब इब्न मुजाहिर, सबसे छोटा सही शहीद शहजादे अली असगर। लेकिन ये शहीद ऐसा शहीद, ऐसी कुर्बानी कबूल हुई रबाब की कि करबला में दो ही तो बाबुल हवाइज है ना, एक गाजी अब्बास बावफा और एक रबाब का इच्छे बाह। अगर अब्बास बाबुल हवाइज है तो समझ में आता है कि सकीना को जब प्यास लगी अब्बास ने आगे बढ़ के पानी ला के दिया, हुसैन को जब भी मुसीबत आई अब्बास ने आगे बढ़ के साथ दिया, लेकिन अली असगर ने तो चलने के काबिल भी नहीं थे, कभी भी हुसैन का किसी मामले में साथ नहीं दिया, बाबुल हवाइज कैसे बन गए? कहा इसलिए कि रबाब की नीयत इतनी खालिस थी। कहा शबे आशूर का ए असगर तू इतना छोटा है, मेरा दिल ये सोच के हौला जा रहा है कल जब हुसैन के ऊपर सब अपनी कुर्बानियां देंगे, अरे मैं तुझे राय खुदा में कुर्बान नहीं कर सकती। अल्लाह ने कहा होगा ए रबाब कल तेरी कुर्बानी जैसी कबूल होगी ना, लोग अली अकबर की कुर्बानी भूल जाएंगे। आजीदान मोहतरम, हुसैन जब अली असगर को लेके आए है ना, अशकिया से एक मरतबा कहा ए अशकिया अगर मैं तुम्हारा गुनाहगार हूं ना, ये बच्चा तो नहीं है इसे पानी दे दो, लेकिन अशकिया
अल्लाह ने पानी न दिया, तीर चलाया, यनकलब सभी आलिया दिल हुसैन, तीर के वजन से बच्चा हुसैन के हाथों पे मुनकलिब हो गया। करबला की ये मुख्तसर सी कुर्बानी खुदा ने कितनी कबूल की। अली अकबर के सरनों के नेजा पे था, अब्बास के सरनों के नेजा पे था, कासिम के सरनों के नेजा पे था, लेकिन अली अकबर वो करबला का मुजाहिद है जिसका सरनों के नेजा पे नहीं था, पूरा जिस्म नों के नेजा पर था। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ بارِ الٰہ ہماری اس قلیل سی عبادت کو قبول فرما، ہمارے ان آنسو کو رومال زہرا میں جگہ عطا فرما، پالنے والے ہم میں جو بے روزگار ان کو روزگار عطا فرما، جو برسر روزگار ان کے روزگار میں خیر و برکت عطا فرما۔ پالنے والے تمام مومنین جو صاحب اولاد شہزادہ علی اکبر کے صدقے میں ان کی اولادوں کو شیاطین و دشمنان کے شر سے محفوظ فرما۔ پالنے والے منتقم آل محمد یوسف زہرا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما۔ پالنے والے ہمارے زمانے کو ہم سے راضی و خوشنود فرما۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى جدك وأبيك وعلى أمك وأخيك وعلى الأئمة المعصومين من ذريتك وبنيك، السلام عليك وعلى ولديك العليين وأخيك أبي الفضل العباس وسائر المستشهدين بين يديك ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا سلطان العرب والعجم يا علي بن مصر الرزاء، وعلى بائك وابنائك الطيبين الطاهرين ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا سيدي ويا مولاي يا صاحب الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام الإنسان، الأمان الأمان من فتنة الزمان، أجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك، ورحمة الله وبركاته.